Greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Such a joy to be here in the presence of the Lord. I'm so grateful that our Lord and Savior Jesus Christ, Father God and the Holy Spirit has brought me over here to minister to all of you. Basically, I am from Kerala. And my mother tongue is Malayalam. So maybe for some years I started preaching English. I can speak Hindi very well. But I can't preach in Hindi. You know, I don't think I can preach. I can pray in Hindi also. Lekin Brother Sam came and he helped me to translate. He's here to touch you. His presence is here to touch you. And God's grace is around here. And the heaven is open over here. So when the word comes, just hold that word. The moment you hold it, grace will flow. Mercy will flow. The anointing will flow. And you will experience the presence of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. I'm from Australia. My name is Paul George. And I'm working in the army base. I'm not a military officer, but I'm working in the army base. I'm an operation support officer over there. And to be very frank, as you said that I'm a military officer, yes, that's true. I'm a military officer for the law. So what he said is 100% right. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Give thanks to Jesus. Can I say what I saw? I saw a cloud coming and falling over here. It shows the presence of the Lord. The same cloud which walked with the children of Israel. Many healings will happen. Many miracles will happen. Because the presence of the Lord is very thick over here. And God has come out here to heal you completely. If you believe that, clap your hands and receive your voice. Praise the Lord. Hallelujah. Bible also says, Bible aisa bhi kehta hai, that the Holy Spirit is also called the Spirit of Grace. Aur pavitra atma ko kripa ka atma bhi kaha jata hai. Praise the Lord. Praise the Lord.
Hallelujah. Such a joy being to be in the presence of the Lord. Do you know, whenever God comes, see that he has, he's actually touching each and every person's head. Praise the Lord. Hallelujah. Now, I just want everyone to read the Gospel of John, chapter 14, verse 27. John chapter 14, verses 27. जैसे संसार देता है मैं तुम्हें नहीं देता तुम्हारा मन व्याकुल ना हो और ना डरे Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Peace I live with you. और शांति मैं तुम्हें दिए जाता हूँ. My peace I give unto you. मैं अपनी शांति तुम्हें देता हूँ. Not as the world gives. जैसे दुनिया देती है वैसी शांति नहीं. Give I unto you. मैं ऐसी शांति नहीं देता हूँ. Let not your heart be troubled. तुम्हारा मन व्याकुल ना हो. Neither let it be afraid. और ना तुम डरो. Praise the Lord. Praise the Lord. Now these are the words of Jesus. और ये प्रभु यीशु का वचन है. He said. उसने बोला. That I am going to give you peace. मैं तुम्हें शांति दिए जाता हूँ. Praise the Lord. Amen. Now when he has used the word peace. जब उसने ये शब्द शांति का इस्तेमाल किया. That is the word commonly used between the Hebrew people. और हिब्रानी लोगों के बीच में बहुत ही साधारण रूप से इस्तेमाल किया जाने वाला एक शब्द है शांति. That word is actually called shalom. और ये शांति शब्द को हिब्रानी भाषा में शालोम कहते हैं. Praise the Lord. Praise the Lord. And from that word shalom. और उस शालोम शब्द में से. The word salam has come. Salam करके शब्द उसी शब्द में से निकला हुआ है. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So shalom has a meaning. Shalom को एक अर्थ है. It is just not the peace. और वो केवल शांति नहीं है. It's peace in every areas of your life. वो शांति जो आपकी जिंदगी के हर मंडल में काम करती वो शांति. Praise the Lord. Hallelujah. And Jesus said. यीशु ने कहा. That if you go to house, अगर आप किसी घर में जाते हो if you say shalom to them, और वहाँ पे जाकर आप शालोम कहते हो that peace will remain over there. और वहाँ पे वो शांति बनाए रहेगी. Praise the Lord. Praise the Lord. And if they don't receive you, और अगर वो आपका स्वागत नहीं करते हैं that shalom will come with you. वो शालोम आपके साथ ही लौट जाएगा. And shalom is actually a greeting between the Hebrews. और शालोम ये शब्द अक्सर लोग एक दूसरे को greet करने के लिए इस्तेमाल करते हैं इब्रानी भाषा में. Praise the Lord. Praise the Lord. Now, if you study the Middle Eastern culture. अगर आप मिडिल ईस्ट लोगों की संस्कृति को पढ़ने की कोशिश करेंगे. First of all, we need to understand. सबसे पहली बात हमें समझना जरूरी है. This Bible is written and based on a Middle East culture. ये बाइबल जो है ये मिडिल ईस्ट संस्कृति के आधार पर बना हुआ लिखा हुआ है किताब. It is not written in a Indian culture. It is not written in a Western culture. It is written according to a Middle East culture. और भारतीय संस्कृति या वेस्टर्न संस्कृति के हिसाब से नहीं लिखा हुआ है मिडिल ईस्टर्न संस्कृति के हिसाब से लिखा हुआ है. So whenever you read the Bible. तो जब भी आप बाइबल पढ़ते हो. We can see something which is happening in the Middle East commonly. और आप देखते हैं कि मिडिल ईस्ट लोगों के बीच में उनका जो संस्कृति है उसके हिसाब से बातों को घटते हुए बाइबल में देखते हैं. So whenever the Arab people. तो जब भी अरबी लोग. Arab people. अरबी लोग. Meet each other. जब एक दूसरे को मिलते हैं. Olden times. पुराने वक्त में. They used to say the word shalom. वो एक दूसरे को शालोम बोलकर संबोधित करते हैं. There was I have dealt with some of the Afghani people. मैं कुछ अफगानी लोगों के साथ मेरा बातचीत हुआ था. In Australia. ऑस्ट्रेलिया में. So whenever they meet each other. जब वो अफगानी लोग जब एक दूसरे को मिलते हैं. First they will say salam. सबसे पहले वो सलाम बोलते हैं. Then they will say hubasti. बाद में वो हुबस्ती बोलते हैं. It means are you okay?
इसका मतलब क्या तुम सही हो ठीक हो देन देन लास के बखेरस दी सलामती हैरतस जोरस दी खुशालस दी और हैरत दे जस्ट आस्क लाइक दैट ये सारे बात चीज भी वो बोलते हैं सो देयर इज अ कल्चर इन द अरब एरिया तो मिडिल ईस्ट लोगों में ऐसी एक संस्कृति है व्हेन टू पीपल कम ईच अदर जब दो लोग जब मिलते हैं हे हाउ आर यू ये आप कैसे हो हाउ इज योर लाइफ आपकी जिंदगी कैसी है योर फैमिली कैसे है आपका परिवार कैसा है घोड़ा कैसे है आपका क्या नाम कैसे है आपका घोड़ा आपका ऊंट कैसे है आपके आपका खाना कैसा है They just ask. It's actually like greeting will take itself for 5 to 10 minutes. वो एक दूसरे को मिलना ही उनको 5 से 10 मिनट चला जाता है ये बातें करने में. 5 to 10 minutes. 5 से 10 मिनट तक. Hallelujah. Hallelujah. But we Indians. लेकिन हम भारतीय लोग. Hello, हम hello बोलते हैं बात करते हैं. Praise the Lord. Praise the Lord. Sometimes when you see hello. And we'll just leave like that. और कभी-कभी हम लोग बोलकर बहुत घाई में होते निकल जाते हैं वहाँ से। But actually the Arab culture is not at all like that. लेकिन Middle East culture अरबी लोगों की संस्कृति ऐसे बिल्कुल भी नहीं है। Come they will hug each other. वो आएंगे मिलेंगे गले लगेंगे। Hello how are you? Is your family okay? Your family also? They just go and go and go. वो हेलो बोलते हैं और सारी बातों को पूछते हैं जानवरों के बारे में परिवारों के बारे में सबके बारे में पूछते हैं सो व्हाई दे डू लाइक दैट ऐसा वो क्यों करते हैं व्हाई दे डू लाइक दैट ऐसा वो क्यों करते हैं बिकॉज़ दे वांट टू मेक श्योर क्योंकि वो ये बात का यकीन दिलाना चाहते हैं दैट एवरीथिंग इज वर्किंग विद योर लाइफ कि आपकी जिंदगी के साथ सब कुछ सही है Praise the Lord. Praise the Lord. So the word shalom. इसलिए वो शब्द shalom has a greater meaning. उसको बहुत बड़ा एक अर्थ है. It means that everything has to be taken care of by God. इसका मतलब सारी चीजों का रखवाली परमेश्वर को करना है. And you cannot get that peace from this world. और वो शांति आपको इस दुनिया से नहीं मिलेगी. It will only get from heaven. और वो केवल परमेश्वर के पास से आती है. Praise the Lord. Hallelujah. So this is what Jesus said. यीशु ने ऐसा कहा. I give you shalom. मैं तुम्हें शांति देता हूँ. So it's not that shalom that you get from this world. ये वो shalom नहीं है जो आपको इस दुनिया से मिलती है. This is a divine shalom. ये एक पवित्र shalom है. Praise the Lord. Praise the Lord. It's a divine shalom. एक पवित्र shalom है. So what happened to all the human race? तो फिर ये पूरे मानव जाति के साथ क्या हुआ When Adam sinned against जब आदम ने परमेश्वर के खिलाफ पाप किया he actually lost his peace. उसने अपने मन की शांति को खो दिया Praise the Lord. Praise the Lord. He lost the favor of God. उसने परमेश्वर का अनुग्रह को खो दिया. He lost the fellowship with God. उसने परमेश्वर के साथ की संगति को खो दिया. He lost the life of God. और उसने परमेश्वर की जिंदगी को खो दिया. He lost that daily relationship with God. और परमेश्वर के साथ उसका रोज का जो रिश्ता था वो उसने खो दिया. So he lost everything. उसने सब कुछ खो दिया. But Jesus came. लेकिन जब यीशु आया. Whatever has lost to Adam. जो कुछ आदम ने गवा दिया He wants to give it back to वो you. सारी बातें आपको लौटा कर देना चाहते हैं This is actually a part of a blessing also. और ये एक आशीष का भाग भी है. It means that if you have that shalom, it means you are a blessed person. इसका मतलब वो शालोम अगर आपके अंदर है तो आप एक आशीषित व्यक्ति हो. In the Old Testament, we can see that. अब पुरानी नियम में ऐसा देखते हैं. Even. भले. In the New Testament. नए नियम में भी All the greetings, new epistle, New Testament epistles. नए नियम में जितने भी पत्र लिखे हुए वहाँ पे जो भी संबोधित किया जाता है. Written by the apostles. और प्रेरितों ने लिखा हुआ है. They say, grace, peace, and mercy with you. कृपा, शांति और समाधान हमेशा तुम्हारे साथ रहे. Praise the Lord. Praise the Lord. So that samadhan is shalom. वो समाधान ही शालोम है. So that is also an apostolic greeting in the New Testament also. और वो एक प्रेरित संबोधित करने वाला एक भाषा भी है जो नए नियम में लिखा हुआ है. Praise the Lord. Hallelujah. How many know the benediction prayer? आप में से कितने लोग जो एंड में हम लोग प्रेयर करते हो प्रेयर जानते हो? What is the pastor knows? सिर्फ पास्टर को पता है कि जो लास्ट में प्रेयर करते हैं ना पिता पुत्र पवित्र आत्मा के नाम से एंड करते हैं. Hallelujah. Hallelujah. That's also a blessing. वो भी एक आशीष है. Praise the Lord. Praise the Lord. Now in the New Testament. नए नियम में. Actually, this has been released by the apostles. और ये जो है प्रेरितों ने रिलीज किया हुआ है. Whenever they write, they start with the greetings. और जब भी वो लिखते हैं लोगों को अच्छी तरह से संबोधित करके लिखते हैं. So Adam has sinned against God. जब आदम ने परमेश्वर के खिलाफ पाप किया. He lost that presence. उसने परमेश्वर की उपस्थिति को खो दिया. And he lost that peace. और उसने मन की शांति को खो दिया. And when you read the book of Isaiah chapter 53. और जब एशिया का 52 अध्याय जब पढ़ते हैं verse 5
उसका पांचवा अध्याय says like this उसके वचन में ऐसा लिखा हुआ है but he was wounded for our transgressions वो हमारे पापों के लिए छेदा गया he was bruised for our iniquities और हमारी गलतियों के लिए उसे मारा गया the chastisement of our peace was upon him और हमारी शांति उसके ऊपर थी and with his stripes we are healed और उसके घोड़े खाने से हमें छटकाई मिल चुकी है Praise the Lord. Hallelujah. So why did Jesus suffer? तो यीशु को क्यों भुगतना पड़ा? So that you can live in peace with God. ताकि आप लोग परमेश्वर के साथ शांति में रह सके. So that you can receive the shalom peace, the divine peace of the Lord. ताकि वो परमेश्वर की शालों को आप आपकी जिंदगी में पा सके. Hallelujah. You understand what I say? आप लोग समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ? I'm talking about peace. मैं शांति के बारे में बात कर रहा हूँ. But you are sitting like you don't have no peace. लेकिन आप लोग ऐसे बैठे हो जैसे आपकी जिंदगी में कोई शांति है ही नहीं. Well, Pastor, is that really true? ये पास्टर क्या आप जो बोल रहे हो सच में सही है? Well, I know the Bible. मैं बाइबल तो जानता हूँ. I'm not seeing it in my life. लेकिन मैं अपनी जिंदगी में नहीं देख रहा हूँ. Praise the Lord. Praise the Lord. The Bible says. अगर बाइबल कहता है. It's more real than you. वो आपसे भी ज्यादा सच है. Hallelujah. When the presence comes, जब परमेश्वर की उपस्थिति आती है, I know that the Holy Spirit is much more real than you. और मैं ये जानता हूँ कि पवित्र आत्मा आपसे भी ज़्यादा एक बहुत बड़ा सच है, एक वास्तविकता है। If that's the case, अगर ऐसा है तो, the Word of God is also a reality. तो परमेश्वर का वचन जो है, वो भी एक सच्चाई है। Praise the Lord. Hallelujah. So when you receive that peace from Jesus, इसलिए जब परमेश्वर के पास से वो शांति को जब आप प्राप्त करते हो, stick to the Word of God. परमेश्वर के वचन के साथ जुड़े रहो, बने रहो। Because if you stick to the Word of God, क्योंकि आप परमेश्वर के वचन के साथ अगर बने रहोगे, you will come out with a testimony. आप उसमें से एक गवाही बनकर निकल कर आओगे। अगर आप वचन के साथ बने रहोगे you will come back with a testimony. आप वहाँ से उठकर आओगे एक बड़ा गवाही बनकर यशायाह 53 अध्याय में verse 5 it says that Jesus Christ died for our sins and he died so that we can live in peace. वहाँ पे लिखा है कि यीशु हमारे पापों के लिए मरा और वो इसलिए मरा ताकि हम शांति में जी सके। Praise the Lord. Praise the Lord. And Isaiah 54. यशायाह के 54 अध्याय में. Which is the just next chapter. उसका अगला अध्याय जो है. Which is the continuation of Isaiah 53. वो 53 का ही continuation हम देखते हैं. It's a promise to the church. और वो कलीसिया के लिए परमेश्वर का एक वादा है. It actually God is actually promising the restoration of his people. और परमेश्वर वहाँ पे पुनर्स्थापना करने की बात वहाँ पे कलीसिया से कहता है। It means. इसका मतलब? Whenever Jesus Christ has died for you and when you accept him. जब भी यीशु जो मरा हमारे लिए और जब आप उसको आपकी जिंदगी में बुलाते हो। And the moment you start to receive the peace from Jesus. और जैसे आप यीशु की शांति को आपकी जिंदगी में प्राप्त करना शुरुआत करते हो। Restoration will happen in your life. पुनर्स्थापना आपकी जिंदगी में शुरुआत हो जाती है। Restoration will happen in your life. उन्हें सामना आपकी जिंदगी में शुरुआत हो जाती है. Restoration will happen in your life. उन्हें सामना आपकी जिंदगी में शुरुआत हो चुकी है. It means. इसका मतलब? Whatever the devil has stolen from your life. शैतान ने आपके पास से जो कुछ भी उठाया है, चुराया है. God is going to restore it back. परमेश्वर आपको उन्हें सामना करके देने वाले हैं. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Bible it says Bible में ऐसा लिखा है that I'm going to give the ears which the locust has eaten. टिड्डियों ने जो खाया वह सब वापस लौटा कर प्रभु देने वाला है. Praise the Lord. Can I say something? क्या मैं ये बात बोल सकता हूँ? I remember in early 90s, 1990s. 90 के शुरुआत में. At that time I was in school. तभी मैं स्कूल में था. मैं छोटा था, मैं बच्चा था. Okay. And I still remember that people from Kuwait started to come because of the Iraq war. और इराक का जब युद्ध चल रहा था तो कुवैत में से काफी लोग छोड़कर वापस यहाँ पे आ रहे थे. And after that they went back. और उसके बाद जब वो चले गए. So what I came to know. मुझे ये बात पता चला. During the war time. युद्ध के वक्त में. They lost their fridge, they lost their washing machine, they lost their so many furniture items. उनके घर के जितने भी सामान थे वो सारे वो नष्ट
मतलब खो गए एंड द कुवैत गवर्नमेंट और कुवैत का जो सरकार है इज अ वेरी रिच गवर्नमेंट वो बहुत ही पैसे वाला सरकार है द ओल्ड फ्रिज वेंट द न्यू फ्रिज केम जिनका जिनका फ्रिज गया उनको नया फ्रिज मिल गया द ओल्ड वॉशिंग मशीन गॉन द न्यू वॉशिंग मशीन केम ओल्ड वॉशिंग मशीन चला गया नया उनको मिल गया सो व्हाटएवर हैज लॉस्ट इवन द गवर्नमेंट कैन गिव इट बैक टू देम जो चीजें अब नष्ट कर चुकी है सरकार तो वापस दे सकती है बट हाउ कम ए पर्सन कैन गिव द इयर्स व्हिच हैज लॉस्ट लेकिन जो साल हम खो चुके हैं वो कैसे मिलेगा Praise the Lord. Praise the Lord. Do you understand what I say? Yes. Yeah. A government can restore what they have lost. एक सरकार जो चीजें हम नष्ट कर चुके हैं उसे लौटा कर दे सकता है But how can the government give the years which they have lost? लेकिन जो वक्त जो समय लोगों का नष्ट हो चुका है वो सरकार कैसे दे सकता है Praise the Lord. Praise the Lord. But the Bible says. लेकिन बाइबल ऐसा कहता है I am going to restore the years which the Lord has taken. मैं वो सालों को भी लौटा कर देना चाहता हूँ जो टीडीओ ने खा लिया ये कैसे मुमकिन है एक व्यक्ति के लिए चार पाँच साल या दस साल तक God can give you within 1 year. परमेश्वर वो आपको एक ही साल में दे देगा Amen, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. This is what the Lord wants to tell you. यही परमेश्वर आपसे कहना चाहता है. Restoration is going to happen in your life. रिस्टोरेशन आपकी जिंदगी में होने वाला है. Where the years are lost, God is going to restore it back. Oh Rama Shanta Dika Dika Rama Shanta, please clap your hands and receive the blessing of the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. So God is going to restore back the years. Believe and change your mindset that our God is very powerful. आप विश्वास करो और अपनी सोच को बदलो कि परमेश्वर सच में सर्वशक्तिमान है. And the Bible in Isaiah chapter 54 verse 13 says. और यशायाह का 54 अध्याय की 13 वचन में ऐसा कहते हैं. And all the children shall be taught of the Lord. तेरे सब लड़के यहोवा के सिखलाए हुए होंगे. And great shall be the peace of your children. और उनको बड़ी शांति मिलेगी. छोटा शांति नहीं है शांति तो बड़ा है. Amen, hallelujah. Hallelujah. Great shall be the peace of your children. सब लड़के यहोवा के सिखलाए हुए होंगे और उनको बड़ी शांति मिलेगी. Because on Isaiah 53. Jesus paid the price. यीशु ने एक कीमत चुकाया. And the restoration is happening on the church on the next chapter. और उसके अगले अध्याय में कलीसिया से जुड़ाव की बातें करते हुए पुनर्स्थापना की बात करता है. And God is releasing a promise that your children's peace will be great. और यीशु वहाँ पे एक वादा करता है कि तेरे बच्चों के ऊपर जो समाधान है वो बहुत बड़ा होगा. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Believe that God is not going to give me a small peace. आप ये विश्वास करो कि यीशु आपको एक छोटा शांति नहीं देने वाला है. He will give us a big peace. वो आपको एक बहुत बड़ा शांति देने वाला है. Hallelujah. You can see depression getting going from the people. और ये टेंशन डिप्रेशन लोगों के अंदर से जाते हुए मुझे यहाँ से दिखाई दे रहा है. Can I say something? क्या मैं आपसे कुछ कह सकता हूँ? I just taught this message in my church. मैंने ये वचन मैंने अपने कलीसिया में सिखाया था. Most of them have been healed. जितने लोगों को बीपी का प्रॉब्लम था उन सबको चंगाई मिला. खुदा की शांति बीपी से भी बड़ा है. Thank you, Jesus. So whenever he says the word shalom, तो जब भी शालोम इस शब्द का इस्तेमाल होता है, this also includes physical healing. उसमें शारीरिक चंगाई भी समाया हुआ है. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Now, whenever the presence of the Lord comes over here, जब भी परमेश्वर की उपस्थिति यहाँ पर आती है, because Jesus came, He died on the cross, He rose on the third day. यीशु आया हमारे लिए मरा और तीन दिन के बाद जी उठा. And it's He has sent His Holy Spirit.
to live among us. उसने अपने पवित्र आत्मा को हमारे बीच में भेजा है हमारे साथ रहने के लिए. So when in the book of Exodus, तो जब निर्गमन की किताब में, when God asked Moses, जब परमेश्वर मूसा को कहता है, I am going to send the angels before you. मैं तुम्हारे आगे स्वर्गदूतों को भेजने जा रहा हूँ. And I am going to smash all the Canaanites, Hittites, Philistines. और कनानी हिंदी और फलस्ती लोगों को सबको मैं नाश करने जा रहा हूँ. तभी मूसा ने कहा, God, I need your presence. परमेश्वर मैं आपकी उपस्थिति हमारे साथ चाहता हूँ. Without your presence, I can't move forward. क्योंकि आपकी उपस्थिति के बिना मैं एक कदम भी आगे नहीं बढ़ा सकता. परमेश्वर की उपस्थिति के लिए प्यासा व्यक्ति था मूसा. यहोवा ने कहा, मैं आप तेरे साथ चलूंगा और तुझे विश्राम दूंगा. Praise the Lord. Praise that my presence will come with you. मेरी उपस्थिति तुम्हारे साथ चलेगी. And और you will get peace. तुम्हें शांति मिलेगी. Hallelujah. So when God says that you will get peace, तो जब परमेश्वर कहता है कि तुम्हें शांति मिलेगी, is that a small peace? क्या वो छोटी शांति है? It's not a small peace. वो छोटी शांति नहीं है. This peace can overtake your mindset. ये ऐसी शांति है जो आपके सोच विचारों के परे है, उसके ऊपर है. Some of you are going to walk in. और आप में से कुछ लोग उसके अंदर से चलने वाले. After this meeting, ये मीटिंग खत्म होने के बाद, everyone is going to walk in. आप में से सारे लोग इसमें चलने वाले. Hallelujah. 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 Your struggling is going to be an end. आपकी जो लड़ाई है, आपका जो युद्ध है जिंदगी में, वो सब कुछ खत्म होने जा रहा है. Because the presence of the Lord is here to break all the strongholds in your life. क्योंकि परमेश्वर की उपस्थिति आज यहाँ पे है आपकी जिंदगी के सारे उन गलत युगों को खत्म करने के लिए. Oh, hallelujah. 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 Of Genesis chapter 6 verse 8. जब भी आप उत्पत्ति का किताब उसका छठवां अध्याय पढ़ेंगे. But Noah found grace in the eyes of the Lord. परंतु यहोवा के अनुग्रह की दृष्टि में नूह पर बनी रही. Praise the Lord. So he found grace in God's eyes. नूह को परमेश्वर का अनुग्रह मिला. All right. Now, what is the meaning of the word Noah? नूह इस शब्द का अर्थ क्या है? इसका मतलब है विश्राम. He was a man of rest. और वो एक विश्राम का इंसान था, व्यक्ति था. Hallelujah. Hallelujah. And because he was a man of rest, और वो एक विश्राम का व्यक्ति था, इसलिए he found grace in the sight of the Lord. उसे उसका परमेश्वर की आंखों में उसको अनुग्रह मिला. In the Old Testament, पुराने नियम में, the name actually shows the nature of that person. पुराने नियम में हम लोगों का नाम अगर देखेंगे तो वो व्यक्ति का स्वभाव को दिखाता है. इसलिए कभी कभी परमेश्वर कुछ लोगों के नामों को बदलता है. Simon, Simon, he became Peter. और साइमन पतरस बन गया. Why? क्यों? Because the meaning of the name Simon means. क्योंकि साइमन के शब्द का जो अर्थ है, shaking all the time. हमेशा हिलते रहना. He was not stable. वो कभी स्थिर नहीं था. हमेशा ऐसे कांपते रहता था, डरते रहता था. लेकिन यीशु ने बोला, हे साइमन, हे सिमियन. He says Simon, it means he's shaking back. जब सिमियन करके यीशु बुलाते, मतलब ये हिलने वाला व्यक्ति, डगमगाने वाला व्यक्ति. So now onwards you are Peter. कि आज से तो क्या होगा, पतरस होगा. Which means rock. इसका मतलब है पत्थर, चट्टान. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So when God gives a name, जब परमेश्वर एक नाम देता है, the character also is being changed. उसका चरित्र बदल जाता है. Praise the Lord. Hallelujah. उसका स्वभाव भी बदल जाता है. उसका स्वभाव भी बदल जाता है. उसका character भी बदल जाता है. उसका चरित्र भी बदल जाता है. Praise the Lord. Praise the Lord. So Simon was actually a shaking man. तो साइमन एक डगमगाने वाला व्यक्ति था. And God said, you are going to be Peter. लेकिन परमेश्वर ने बोला कि तू पतरस बन जाएगा. Praise the Lord. Praise the Lord. Abraham. Abraham.
He became Abraham. वो अब्राहम बन गया. Praise the Lord. Praise the Lord. Abraham means exalted father. अब्राहम मतलब exalted father. बहुत ही महिमा दिया हुआ पिता. Abraham means और अब्राहम का मतलब father of many nations और बहुत सारे देशों का या राज्यों का परमेश्वर पिता. Praise the Lord. Praise the Lord. What is the meaning of Jesus? यीशु का मतलब क्या है? It means Jehovah. यहोवा is our salvation. यहोवा मेरा उद्धार करता है. Praise the Lord. मेरा उद्धार करता है, रक्षा करता है. Salvation का हिंदी क्या है? उद्धार. उद्धार. ठीक है. Praise the Lord. So the name of the meaning of the name Jesus is Jehovah is our salvation. यीशु का मतलब है यहोवा मेरा उद्धार है. So when you start to read and understand the meaning of all those names, तो आप जब इस लोगों के नामों का अर्थ समझने की कोशिश करेंगे, it has a deeper meaning and understanding. उसका एक गहरा अर्थ है, एक रहस्य है. So Noah means rest. तो नोहा का मतलब है विश्राम. And rest is actually connected with heaven. और विश्राम जो है वो स्वर्ग के साथ जुड़ा हुआ है. I'm talking about rest in the Lord. और मैं परमेश्वर में मिलने वाले विश्राम के बारे में बात कर रहा हूँ. Not sleeping all the time. मैं हमेशा सोने वाली बात नहीं कर रहा हूँ. Resting in the Lord. परमेश्वर में विश्राम कर. Because when you rest in the Lord, क्योंकि जब आप परमेश्वर में विश्राम करते हो, you will start to experience a divine peace. आप एक पवित्र शांति को आपकी जिंदगी में महसूस करना शुरुआत करेंगे. Praise the Lord. Hallelujah. Psalms 23. वचन संहिता 30. The Lord is my shepherd. यहोवा मेरा चरवाहा है. The Lord is my shepherd. यहोवा मेरा चरवाहा है. I shall not want. मुझे किसी चीज की घटी नहीं होगी. All right. What did I say? मैंने क्या बोला? All right. Next one. उसका अगला वचन. He makes me. वो मुझे. Lie down. वो मुझे आराम से सोने देता है. Lie down. नीचे जमीन पर लेटने देता है. Green pastures. और हरी हरी चराइयों में. He's making me lie down. वो मुझे नीचे लिटा रहा है. बच्चा तू सो जा. क्योंकि वो एक ऐसी परिस्थिति है, एक चरवाहा और भेड़े की. चरवाहा और चरवाहा और भेड़े. ओके, भेड़ को क्या चाहिए? और परमेश्वर उन भेड़ों को जमीन पर लिटा रहा है. ये ऐसा विश्राम है जो परमेश्वर हमें देता है. Shout hallelujah. Hallelujah. Can you go and read Psalms 23? Psalms, भजन संहिता 23. यहोवा मेरा चरवाहा है, मुझे कुछ घटी ना होगी. वो मुझे हरी हरी चराइयों में बैठाता है. वो मुझे सुखदाई जल के जल से आपको सुख होगा. हालेलुया. वो हमें सुखदाई जल देता है. वो हमें सुखदाई जल देता है. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. एंड आफ्टर दैट. और उसके बाद जल और मुझे सुखदाई जल के झरने के पास ले चलता है. वो मेरे जी में जी ले आता है. Praise the Lord. मेरे जी में जी ले आता है. He's actually restoring my soul. तो पुनः स्थापना करना मेरी आत्मा. So when Jesus is actually your shepherd. जब यीशु वास्तविक रूप में जब आपका चरवाहा होता है. Okay. If Jesus is actually your shepherd. अगर यीशु सच में आपका चरवाहा है. Who is taking care of you? तो आपका ध्यान कौन रख रहा है? कि आप आपका ख्याल रख रहे हो, यीशु आपका ख्याल रख रहे हैं. All right. Okay. Then why are you so upset? Praise the Lord. Jesus is taking care of you. अगर यीशु आपका ख्याल रख रहा है. Jesus is the shepherd. अगर यीशु आपका चरवाहा है. You are not walking on your own. तुम अपने हिसाब से नहीं चल रहे हो. You are following Jesus. आप यीशु के पीछे हो. यीशु के पीछे.
Because he always was in the position of rest. क्योंकि वो हमेशा विश्राम की स्थिति में था.
He was able to connect with God. वो परमेश्वर के साथ वार्तालाप कर सकता था. And God lifted him up. और परमेश्वर ने उसे उठा लिया. Hallelujah. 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 Now, can you read the book of Acts chapter 9 verse 31? प्रेरितों की काम उसका नवा अध्याय. 31. इस प्रकार सारे यहूदिया और गलील और सामरिया में कलीसिया को चैन मिला और उसकी उन्नति होती गई और वह प्रभु के भय और पवित्र आत्मा की शांति में चलती और बढ़ती गई. तो कलीसिया में क्या हुआ? वचन कहता है कि कलीसिया में विश्राम आया. और पूरी यहूदिया में, गलील में, समरिया में भी, and they were edified. और वो लोग उन्नति पाते गए. So, what happened when the churches were in resting position? तो जब कलीसिया विश्राम कर रहे थे तभी क्या हो रहा था? The Bible says they got edified. और परमेश्वर बाइबल में कहता है कि उनकी उन्नति होती गई. So, if you want to grow in Christ Jesus, तो अगर आप प्रभु यीशु मसीह में आगे बढ़ना चाहते हैं, the first key is to rest in Him because He has given us the peace. उसका पहला चाबी ये है कि परमेश्वर में आप विश्राम करें क्योंकि उसने हमें शांति दिया हुआ है. Can I say something? क्या मैं आपसे कुछ कह सकता हूँ? Some of the believers. कुछ विश्वासी लोग. When I talk to them. जब मैं उनसे बात करता हूँ. I also get a feeling like this. मुझे भी ऐसा एक feeling मिलता है. That Jesus has never ever told anything like that. कि यीशु ने ऐसा कभी कोई बात बोला ही नहीं है. Praise the Lord. Praise the Lord. I will tell them this is what the Bible says. मैं उनसे कहता हूँ बाइबल में ऐसा लिखा है. Pastor, you are right. Pastor, आप एकदम सही बोल रहे हो. But you know that they लेकिन आपको पता है मेरी जिंदगी ऐसी. They just get connected to all the junk. वो अपने जिंदगी के सारे कचरा कूड़ा के साथ कनेक्ट करते हैं. And the pastor's job is. और पास्टर का काम फिर है. From Monday to Saturday. सोमवार से लेकर शनिवार तक. The people of the church. कलीसिया के जो लोग हैं. They travel around the world. जो दुनिया भर घूमते रहते हैं. Come with the junk. और पूरा कचरा लेके आते हैं. And the pastor's job is to clean them. और पास्टर का काम है उनको साफ करते बैठो. Praise the Lord. Hallelujah. I'm being a pastor. मैं खुद एक पास्टर हूँ. Sometimes for counseling it takes about sometimes 2 hours, 3 hours. कभी-कभी जब मैं counseling करता हूँ किसी का 2 घंटा लगते हैं 3 घंटा लगते हैं. क्योंकि पहला वो पूरा बैठ के अपने प्रॉब्लम सुनाते रहते हैं. मैं उनसे कहता हूँ कि हमेशा प्रॉब्लम के ऊपर मत देखते बैठो, यीशु के ऊपर देखो. कभी-कभी मुझे अपने विश्वासियों का प्रॉब्लम सुनके लगता है कि इज़राइली लोग इससे अच्छे हैं. No, when they start to murmur, I feel, oh my God, Israel people are much more better. इनकी जब कुड़कुड़ाने को जब सुनता हूँ तो इज़राइली लोग का कुड़कुड़ाना फिर भी बेहतर ऐसा लगता है. Oh, hallelujah. Hallelujah. Now Jesus came to give you the peace. यीशु आया तुम्हें शांति देने के लिए. All the word which He has given to you. जो भी दुनिया ने आपको दिया है. Is for all the world, word of God. परमेश्वर का वचन ने जो भी आपको दिया है. It's for your blessing. वो आपके आशीष के लिए. Hallelujah. Hallelujah. God really wants to break all the strongholds in your life. परमेश्वर आपकी जिंदगी में सारे शैतान की जड़ों को तोड़ना चाहता है. Okay, I will give an example. मैं एक उदाहरण दूंगा. एक छोटा सा example. एक छोटा सा उदाहरण. Okay, एक छोटा सा उदाहरण मैं आपका दूंगा. उदाहरण मैं दूंगा. ठीक है. मैं ऑस्ट्रेलिया में हूँ. मैं ऑस्ट्रेलिया में रहता हूँ. तो कभी कभी वहाँ स्टूडेंट वीजा अलग there are different types of visa. वहाँ पे बहुत सारे अलग अलग वीजा होते हैं ऑस्ट्रेलिया में आने के लिए. So those who are have a permanent residence is all right. जिनके पास permanent residence है जो वहाँ पे रह सकते हैं. And after some time they get the visa. So. और permanent residence मिलने के बाद वहाँ के citizen बन सकते हैं. लेकिन problem है काफी लोग वहाँ student visa में आते हैं. कुछ लोग वहाँ पे पढ़ाई के नाम से student visa में वहाँ पे जाते हैं. तो student visa पर आने के बाद. Student visa में आने के बाद. Student visa मिल गया. ऑस्ट्रेलिया आई एम गोइंग. वो उसका सारे परिवार को बताएगा मैं जा रहा हूँ. They will tell like that. वो अपने पूरे परिवार को बोलते हैं कि मुझे स्टूडेंट वीजा मिल गया मैं ऑस्ट्रेलिया जा रहा हूँ. They book a ticket. और वो टिकट निकालते फ्लाइट टिकट निकालते. And when they come to Australia, they just jump from the flight. और जैसे ऑस्ट्रेलिया पहुँचते हैं वो हवाई जहाज से बाहर उड़ी मारते हैं. And walk in such a way. और ऐसा चलते हैं. I've reached Australia. मैं ऑस्ट्रेलिया पहुँच गया.
ऑस्ट्रेलिया मैं ऑस्ट्रेलिया पहुंच गया व्हाट्सएप और व्हाट्सएप में सेल्फी सेल्फी डालते हैं फेसबुक फेसबुक में डालते हैं स्टेटस स्टेटस में डालते हैं they do everything सब जगह डालते हैं देन आफ्टर दैट उसके बाद they come and meet some Indians और वहां पे आकर कुछ भारतीय लोगों को मिलते हैं एंड मोस्ट ऑफ देम विल बी एदर परमानेंट रेजिडेंट और सिटीजन और वहां से अधिकांश लोग एक तो परमानेंट रेजिडेंट होगा या फिर वहां के नागरिक बन चुके they'll come and look like this और वो लोग आके इनको ऐसे देखेंगे हेलो हाउ आर यू हेलो आप कैसे हो आर यू फ्रॉम इंडिया आप इंडिया से हो क्या ओके वेयर आर यू फ्रॉम आप इंडिया में कहां से हो पंजाब वो पंजाब से हो ओके व्हिच वीजा यू आर कौन से वीजा पर आ गए कौन से वीजा पे आप आए हो स्टूडेंट वीजा स्टूडेंट वीजा में आए हैं वो वीजा में क्यों आया उससे कुछ नहीं होने वाला है पढ़ाई के बाद आपको वापस चले पढ़ाई के बाद वापस अपने देश चले जाना है So at that time they were walking like this. तो पहले वो एकदम सीना तान के चल रहे थे. Then they started to run. फिर अभी वो एकदम झुक जाते हैं. And after that. और उसके बाद. Whenever they see an Indian. जब भी वो एक भारतीय व्यक्ति को देखते हैं. अरे बाप. इनसे दूर भागने को देखते हैं. They will be so embarrassed. क्योंकि वो अंदर ही अंदर उन्हें बहुत बुरा लगता है. After that. और उसके बाद. वो उसको शर्म आती है एक कम्युनिटी पर जाने के लिए. एक कोई भी ऐसी कम्युनिटी में जाने के लिए फिर उनको अंदर से शर्म आता है क्योंकि वो एकदम अकेलापन महसूस करते हैं क्योंकि वो वीजा इतना अच्छा वीजा नहीं है क्योंकि स्टूडेंट वीजा इतना इम्पोर्टेंट नहीं है अब उसका इतना वैल्यू नहीं उनको समझ में आ जाता है Then they have the problem of anxiety. फिर उनको डिप्रेशन टेंशन चालू हो जाता है उसके बाद they'll come to church. वो चर्च में आएंगे So what the pastor will say? पास्टर उनको बोलेगा Can I pray for you? क्या मैं आपके लिए प्रार्थना करूं My pastor, I want to student is a pastor. Please help me. Ask God. ऐसे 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 बच्चे की तरह बोले थे। हाँ ऐसे बोले। Praise the Lord. So I just say. तब मैं कहता हूँ। You don't worry. तुम चिंता मत करो। We'll pray for you. हम आपके लिए pray करेंगे। But you have to do your studies everything. लेकिन तुम्हें अपनी पढ़ाई खत्म करनी पड़ेगी। Done. वो बोलते हैं ठीक है। Then I will pray. फिर हम उनके लिए pray करते हैं। They will also pray. वो भी प्रार्थना करते हैं। When they pray. और जब वो प्रार्थना करते हैं you have to see that उनका प्रेयर आपको सुनना चाहिए they can even roar for the visa lord give me the visa lord give me the visa they start to roar वो वीजा प्राप्त करने के लिए ऐसे राउंड राउंड घूम के भी जाएंगे वो लोग and after that they start to write exams और उसके बाद एग्जाम लिखना शुरू करते हैं before the exam एग्जाम के पहले they will call pastor वो पास्टर को बुलाएंगे पास्टर एग्जाम है पास्टर एग्जाम है दुआ करना ओके ओके मेरे लिए प्रेयर करना प्रेयर करना ओके ओके मैं से ठीक है और मैं ठीक है बोल देता हूँ and after that और उसके बाद they get they will pass वो पास हो जाते हैं and after years and years of struggling और बहुत साल वहाँ पे struggle करने के बाद somehow they will get the IELTS और वो लोग IELTS case भी clear करते हैं English test so they are actually struggling a lot और वहाँ पे बहुत ही तकलीफ उठा रहे हैं okay now they get the IELTS results और उनको English test का result आता है and after that उसके बाद they will apply for the PR उसके बाद permanent residence के लिए apply करते हैं Did you understand this much? यहाँ तक आपको समझ में आया? Okay. Now, after getting the PR, जब permanent residence वहाँ पे मिल जाता है, they work hard. वो बहुत मेहनत करते हैं. They struggle. और बहुत तकलीफ उठाते हैं. They cried in the presence of the Lord. और परमेश्वर की उपस्थिति में रो रो के गिड़गिड़ाते रहते हैं. They will not miss a single prayer. एक भी प्रेयर को वो मिस नहीं करेंगे. They will call others also. सारे लोगों को भी बुलाएंगे. Because the problem has to be solved. क्योंकि problem solve होना है. But after getting the PR. लेकिन जैसे PR मिल जाता है. Then they will come again. फिर सीना तान के आ जाएंगे. When they see Indians, और फिर वो भारतीय लोगों को जब देखते हैं before they were student visa, पहले वो student visa में थे when they see them, okay, they'll go like this. जब student visa में थे वो लोग सिर झुका के वहाँ से निकल पतली गली से निकल जाते हैं when they get the PR, लेकिन जैसे उन्हें PR मिल जाता है if they see an Indian going 1 kilometer away, they'll call them, hello, hello, hi, hi. अगर वो एक भारतीय व्यक्ति को 1 किलोमीटर दूर भी जाते हुए देख रहा है वहाँ से चिल्ला चिल्ला कर उसको बुलाएगा बोलने के लिए क्योंकि मुझे पीआर मिल चुका है Praise the Lord. Praise the Lord. After that, और उसके बाद they will have the children. उनको बच्चे होंगे they'll have the children. उनके बच्चे होंगे the moment the child is born, जैसे उनका पहला बच्चा जब पैदा होता है because they are on permanent resident kyunki unko permanent resident se isliye this child is born as a citizen of australia to ye jo bachcha jo australia mein paida hota hai wo by default australian citizen ya nagrik ban jata hai so
So these parents, तो ये जो माता पिता है both hard, उन्होंने बहुत मेहनत किया to get a visa. एक वीजा मिलने के लिए But the child was born, लेकिन वो बच्चा जो पैदा हुआ without struggling anything. वो बिना किसी स्ट्रगल के बिना बिना किसी तकलीफ उठाए Because the parents paid the price. क्योंकि उसकी माता पिता ने कीमत चुकाया In the same way, ऐसा ही Jesus has struggled for your peace. यीशु मसीह ने आपकी शांति के लिए तकलीफ उठाया। You don't have to struggle anything. आपको कोई तकलीफ उठाने की जरूरत नहीं है। Because Jesus has struggled on the cross. यीशु ने कलवरी क्रूस पे वो सारा तकलीफ उठा लिया। And you are the children of the God. और आप परमेश्वर के बच्चे हो। The moment you are born again. जैसे आपका नया जन्म होता है you are born into the kingdom of God. परमेश्वर के राज्य में आपका जन्म होता है oh, hallelujah. Hallelujah. If you can understand that, अगर आप ये बातों को समझ सकते हैं you need to understand, आपको ये बात समझना है For a healthy life, एक तंदुरुस्त जिंदगी के लिए Jesus has paid the price. यीशु ने कीमत चुकाया है For a prosperous life, आपको एक आशीष भरा हुआ जिंदगी मिलने के लिए Jesus has paid the price. यीशु ने कीमत चुकाया हुआ है For a peaceful life, एक शांति भरा जिंदगी मिलने के लिए Jesus has paid the price. यीशु ने उसके लिए कीमत चुकाया है Praise the Lord. Hallelujah. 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 You don't have to struggle for anything. आपको किसी चीज के लिए तकलीफ उठाने की जरूरत नहीं है Only thing you have to do is केवल एक ही चीज आपको करना है Receive the word of God and cooperate with the Lord. परमेश्वर के वचन को स्वीकार करना है और उसके साथ चलना है आपको Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Do you know what it God Jesus said in Matthew chapter 11 verse 26? परिश्रम करने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों मेरे पास आओ मैं तुम्हें विश्राम दूंगा मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो और मुझसे सीखो क्योंकि मैं नम्र और मन में दीन हूँ और तुम अपने मन में विश्राम पाओगे क्योंकि मेरा जुआ सहज और मेरा बोझ हल्का है ये सच में एक इन्विटेशन है calling. वो आपको बुला रहा है. He's calling everyone to come near him. वो सबको बुला रहा है मेरे पास आओ. And he says that I will give you rest. और मैं तुम्हें विश्राम दूंगा वो कहता है. So there is a rest and peace which God has given to you. एक विश्राम एक शांति है जो प्रभु ने आपको दिया हुआ है. So when he used the word shalom. जब आप शालोम का शब्द इस्तेमाल करते हैं. I will give you some of the meanings of that. मैं उसका कुछ अर्थों को बताना चाहता हूँ. Peace. शांति. Harmony. That's also a different type of peace. All right, wholeness, पूर्णता, संपूर्णता, completeness, prosperity, welfare, everything is included in that word. ये सारी बातें उस शालोम शब्द में छुपा हुआ है. Hallelujah. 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 Shout hallelujah. Hallelujah. If you read the book of Numbers chapter 6 verse 23 to 26. अगर आप गिनती का किताब उसका छठवां अध्याय है. This is the Old Testament benediction prayer. ये पुराने नियम का अंतिम प्रार्थना है. Praise the Lord. Okay, can you? I'll read. Speak to Aaron and to his sons, saying, "Thus you shall bless the sons of Israel. You shall say to them, 'The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine on you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance unto you and give you peace.'" आरोन और उसके पुत्रों से कहा कि तुम इसराइलियों को इन वचनों से आशीर्वाद दिया करना कि यहोवा तुझे आशीष दे और तेरी रक्षा करे यहोवा तुझ पर अपने मुख का प्रकाश चमकाए और तुझ पर अनुग्रह करे यहोवा अपनी मुख तेरी ओर करे और तुझे शांति दे ध्यान से सुनो परमेश्वर के जनों ये एक आशीष है This blessing, और ये आशीष, God has told to Aaron and through Moses. परमेश्वर ने आरुण से कहा है मूसा के द्वारा, to speak on the people of Israel. और इस्राएली लोगों के ऊपर बोलने के लिए ये संदेश दिया गया, because they are in a situation, क्योंकि वो ऐसे हालात में हैं, to conquer the promised land. और जो वादा किया हुआ देश है, उसको प्राप्त करने के लिए उसका इंतजार में है. Before conquering the promised land, और वो वादा किया हुआ देश को प्राप्त करने के पहले, they need peace. एक शांति की जरूरत है
How does that work? और ये कैसे मिलेगा? Because when you rest in the Lord, क्योंकि जब आप परमेश्वर के साथ विश्राम करते हो, God will work for you. परमेश्वर आपके लिए काम करता है. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Do you know about Maria and Martha? क्या आप मरिया और मार्था को पहचानते हैं? जानते हैं? Hallelujah. Martha all the time. Martha बहुत सारे बड़बड़ करती रहती है. And Maria went and started to rest on Jesus' feet. और मरिया हमेशा परमेश्वर के विश्राम में रहती है. Praise the Lord. Praise the Lord. And the when Maria started to rest on Him. और जब मरिया परमेश्वर में विश्राम पाती रहती है, परमेश्वर के पास विश्राम पाती रहती है. To be very frank, Martha was so happy. अगर सच बोलो तो मार्था को इतनी सी भी खुशी नहीं थी. Hey, there is no one to help me in the kitchen. ये किचन में मुझे मदद करने के लिए कोई भी नहीं है. मैं अकेली हूँ. What to do? मैं अकेले वहाँ पे किचन में काम कर रही, कोई नहीं मदद कर रहा. There is no one for me to help in the kitchen. That's a problem. अब सबसे बड़ा समस्या ये कि किचन में मदद करने के लिए कोई नहीं है. That's a problem. Most of the time, I know that. और यही समस्या अधिकांश औरतों के साथ है. But Jesus says, why you are getting so upset? लेकिन यीशु पूछते हैं तो इतना निराश क्यों होती है? She has selected the best one. उसने सबसे उत्तम चुना है. To rest on my feet. वो मेरे पैरों पे विश्राम पाती है. Praise the Lord. Praise the Lord. Go and read in the book of Hebrews. अगर आप इब्रानियों का किताब पढ़ते हैं. Chapter 4. उसका 14 अध्याय है. Chapter 4. Can you read verse 1? इसलिए जबकि उसके विश्राम में प्रवेश करने की प्रतिज्ञा अब तक है तो हमें डरना चाहिए. हमें क्या चाहिए? डरना चाहिए. इसलिए ऐसा ना हो कि तुम में से let us therefore fear the promise being left of entering into his rest. उसके विश्राम के लिए हम डरना है. To enter into his rest we need to be fear. तो हमें डरना चाहिए ऐसा ना हो कि तुम में से कोई जन उससे वंचित रह जाए ताकि हम परमेश्वर की विश्राम को ना खो बैठे. So that's very serious. तो ये बहुत ही गंभीर बात है. In the Old Testament, अगर पुराने नियम में देखेंगे, there is one day called the day of Shabbat. वो शब्बत का दिन करके कहा जाता है. That day is considered as a day of rest. और उस दिन को विश्राम का दिन कहा जाता है. And God said to Moses. और परमेश्वर ने मूसा से कहा. Hey Moses. Hey Musa. That's a day of rest. वो एक विश्राम का दिन है. If anyone works on that day. अगर वो दिन कोई भी काम करता है. Kill. उसको मार डालो. That's how serious it was. ऐसी गंभीर बात थी तभी. See, God has even rested on the seventh. परमेश्वर भी सातवें दिन आराम किया. If God needs rest, how much rest do you need? अगर परमेश्वर को आराम की जरूरत है, आपको मुझे कितने आराम की जरूरत है? The Bible said God rested. परमेश्वर कहता है कि परमेश्वर का वचन कहता है कि परमेश्वर ने आराम किया. He rested and he has refreshed. That's what the Bible says. उसने विश्राम किया और अपने आप को फिर एक पूरा ताजा किया. Hallelujah. So if God needs rest, अगर परमेश्वर को विश्राम की जरूरत है, how much rest do you need? तो आपको और मुझे कितने विश्राम की जरूरत है? Let us read the next verse. तो अगला वचन हम पढ़ेंगे. Verse 2. क्योंकि हम उन्हीं की तरह सुसमाचार सुनाया गया है. हाँ. पर सुने हुए वचन से उन्हें कुछ लाभ ना हुआ. क्यों? क्योंकि सुनने वालों के मन में विश्वास के साथ नहीं बैठा. They heard that. उन्होंने सुना. Like us. हमारे जैसे वचन सुना. But. लेकिन. They didn't mix with faith. उन्होंने उसको विश्वास के साथ नहीं जोड़ा. Praise the Lord. Praise the Lord. Next verse. उसका अगला वचन. परंतु हम जिन्होंने विश्वास किया है. जिन्होंने विश्वास किया है. उस विश्राम में प्रवेश करते हैं. उस विश्राम में प्रवेश करते हैं. Oh, hallelujah. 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 All right. Let us read. Verse 11. उसका 11 वचन पढ़ेंगे. अतः हम उस विश्राम में प्रवेश करने का प्रयत्न करें, ऐसा न हो कि कोई जन उनके समान आज्ञा न मानकर गिर पड़े. हमको विश्राम पर जाने के लिए प्रयत्न भी करना पड़ेगा. हमें विश्राम में जाने के लिए हमें कोशिश करते रहना है. Praise the Lord. Praise the Lord. जैसे आप पवित्र आत्मा के साथ एक हो जाते हो. Praise the Lord. Praise the Lord. How many of you pray in tongues? आप में से कितने लोग अन्य भाषा में प्रार्थना करते हैं?
most of them pray in tongues as well. If you do not pray in tongues, ask God to fill up with the Holy Spirit. And pray in tongues. Praise the Lord. Can you read the book of Isaiah chapter 28, verse 11? वो अन्य भाषा में प्रार्थना करने की बातें कर रहा है. It's a prophecy in the Old Testament. और ये पुराने नियम में कहा गया एक भविष्यवाणी है. Praise the Lord. Praise the Lord. Next verse. उसका अगला वचन जिनसे उसने कहा विश्राम इसी से मिलेगा. Which means if you pray in tongues, you will enter into rest. तो अगर आप अन्य भाषा में प्रार्थना करेंगे तो परमेश्वर के विश्राम में प्रवेश करेंगे. Oh, hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Ishaya chapter 30 verse 15. ईशा का 30 अध्याय उसका 15 वचन पढ़ेंगे. प्रभु यहोवा इज़राइल का पवित्र यो कहता है, लौट आना और शांति रहने में तुम्हारा उद्धार है, शांत रहने और भरोसा रखने में तुम्हारी वीरता है. Oh, hallelujah. That is where the strength comes from. और यहीं पर तुम्हारी ताकत आती है. So when you start to rest in the Lord, तो जब आप परमेश्वर में विश्राम करना शुरुआत करते हैं, God will start to make you more powerful. परमेश्वर आपको और शक्तिशाली बना देता है. We think, हम सोचते हैं, we have to do something to get something. हमें कुछ करना पड़ेगा, कोशिश करना पड़ेगा, तभी हमें मिलेगा. Can I say something? क्या मैं आपसे कुछ कह सकता हूँ? Adam didn't have a wife. Adam के पास कोई बीवी नहीं थी. He didn't, he was alone. वो अकेला था. How did he get a wife? उसको एक बीवी कैसे मिली? Miserable. No Bible? अगर आप बाइबल पढ़े हो तो आपको समझ में आ जाएगा क्या बोलते हैं. Yes. He was sleeping. वो सो रहा था. कभी मिला? Then he woke up. फिर वो उठ गया. Then he saw me. और उसने सामने अम्मा को देखा. After that, I was so. उसकी बात फिर आपको पता है. Praise the Lord. Praise the Lord. But look at that. How did he get that? लेकिन आप सोच के देखो उसको कैसे मिला? सोया था. When he was sleeping. जब वो सोया हुआ था. Only problem. प्रॉब्लम इतना ही है. When he saw Eve, जब वो हवा को देखा, उसका शादी चली. Praise the Lord. Hallelujah. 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 But Jesus came. लेकिन यीशु आया. Don't worry, Jesus came. यीशु आया. Hallelujah. Tell your neighbor, don't worry, Jesus came. आप आपकी पड़ोसी को बोलो चिंता मत करो यीशु आ गया. Don't worry, Jesus came. चिंता मत करो यीशु आ गया. He has given us the rest. और उसने हमें वो विश्राम दिया. Amen. Hallelujah. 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 You know, in the book of Psalms, भजन संहिता में, the Bible says, बाइबल में ऐसा लिखा है, unless the God builds the house, जब तक परमेश्वर घर को नहीं बनाता, people are just walking in vain. लोग जो काम करते हैं वो केवल व्यर्थ है. Praise the Lord. Praise the Lord. You are waking up early in the morning. आप सुबह सुबह उठते हो. That's also vain. वो भी व्यर्थ है. Because? क्योंकि? He will give his beloved. वो अपने प्यार करने वालों को योगी नींद प्रदान करता है. How many of you know that verse? Yes. आप में से कितने लोग इस वचन को जानते हैं? Praise the Lord. Praise the Lord. Now the book of Psalms. वचन संहिता में. Is been written by. वो लिखा हुआ है. David and Moses. दाऊद और मूसा ने लिखा हुआ है. And this song. और ये भजन संहिता. Was written not by Moses or David. दाऊद और मूसा ने नहीं लिखा ये जो भजन संहिता है. This song is written by Solomon. और ये जो भजन संहिता है सुलेमान राजा ने लिखा है. This song is written by Solomon. और ये जो भजन जिसकी हम बात कर रहे हैं वो सुलेमान राजा ने लिखा है. Who is considered as the greatest wise person. और उसको इस दुनिया का सबसे महान और ज्ञानी व्यक्ति कहा जाता है. Praise the Lord. Praise the Lord. And do you know how did he get his wisdom? और आपको पता है उसको इतना बड़ा ज्ञान कहाँ से मिला? When he was sleeping. जब वो सो रहा था. He saw a dream. उसने सोते हुए एक सपना देखा. That was the encounter there. और वही उसका मुलाकात था. When he woke up. और जब वो उठा नींद से. He was a man of wisdom.
और वो ज्ञान से भरा हुआ एक व्यक्ति बनकर उठा. God can even give you when you are sleeping. परमेश्वर आपको सोते हुए भी दे सकता है. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Shout hallelujah. Hallelujah. When Jesus gives us this peace, जब यीशु हमें ये शांति देता है, it's our duty to hold on to the word of God. हमारा duty है हम उस परमेश्वर के वचन को पकड़े रहें. Now, I just want everyone. मैं चाहता हूँ कि आप में से सब लोग stand on your feet. आपके पैरों में खड़े हो जाओ. And receive that blessing. और ये आशीष को आपकी ज़िंदगी में प्राप्त करना है. ओशन फादरा, Jesus. रंधी करा बाबा. रेह ना बख्शत ना. Invite, let us invite the presence of the Lord. हम परमेश्वर की उपस्थिति को हमारे अंदर बुलाएंगे. The grace is over here. परमेश्वर का कृपा यहाँ पर है. The favor is over here. उसका अनुग्रह यहाँ पर है. There is the presence of the Lord over here. He's going to heal your mind. Healing on your mind. Healing on your soul. And when your soul gets healed, your body will also get healed. If anyone needs the healing, wherever you have that problem, put your hands over there. God is going to heal you. If anyone has a problem in breathing, just put your hand on your chest. And God is going to heal that. Lord, I pray for the people who need a healing. Thank you, Jesus, that you are here to heal them. Healing anointing coming and falling on you. You will start to walk in victory from now onwards. Jesus. Such a light is coming and falling on you now. All the wrong thoughts and wrong concepts is going from your mindset now. आपके मन में आने वाले वो सारे गलत विचार, वो नकारात्मक विचार, सब कुछ आपसे दूर जा रहा है. And God, I pray, let them be healed completely. और मैं ये प्रार्थना करता हूँ परमेश्वर उन्हें पूरी तरह से चंगाई मिले. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.